हे गाइस, तो ये वीडियो में हम लोग जाएंगे फ्रॉम दहीसर ऑल द वे टिल बांद्रा। तो दो पार्ट में ये वीडियो आएगा। सबसे पहले पार्ट में हम जाएंगे ऑल द वे टिल अंधेरी और उसके बाद वाले पार्ट में हम अंधेरी से बांद्रा तक करेंगे। तो ये वीडियो में आप लोग देख सकते हो मुंबई मेट्रो लाइन 7 का करंट स्टेटस और साथ ही साथ एंजॉय कर सकते हो मुंबई की बारिश। ऑल दो फ्राइडे को बहुत जोर की बारिश आ रही थी पर मुझे कंटाला आ रहा था घर पे, तो मैं बोला चलो ऐसे ही जाते हैं हाईवे पे और एक छोटा सा वीडियो बनाते हैं। पर छोटा सा वीडियो बनाने के चक्कर में मैंने थोड़ा बड़ा वीडियो बना दिया है, ये वाला मुझे पता है। और मेरा प्लान नहीं था मेट्रो लाइन 7 कवर करने का, पर मैंने सोचा कि 2 महीने पहले मैंने अपलोड किया मेट्रो लाइन 7 का, तो एक और छोटा सा वीडियो बना देते हैं इस पर। एक ऐड ऑन हो जाएगा कि बारिश, तो बारिश में ऐसा मैंने वीडियो नहीं बनाया है मेट्रो लाइन 7 का, तो थोड़ा सा अलग फील आएगा शायद से। लाइन 7 की बात करें तो थोड़े बहुत पिलर्स में कलर्स का काम चालू हुआ है। ये मेट्रो स्टेशन जो आएगा आगे, उसके बाद थोड़े 1-2 पिलर्स में आपको कलर्स का काम दिख जाएगा। और साथ ही साथ जो काम बंद पड़ा था JVLR से अंधेरी तक का, वहाँ पर भी थोड़े बहुत एक्टिविटीज़ दिखी है मेट्रोज़ की, तो शायद वहाँ का काम रिज्यूम हो रहा है, आई थिंक सो। आपके हिसाब से कौन सा हाईवे अच्छा है, ईस्टर्न एक्सप्रेस हाईवे या वेस्टर्न एक्सप्रेस हाईवे? और जहाँ तक मैंने एक्सपीरियंस किया है, ईस्टर्न एक्सप्रेस हाईवे थोड़ा बड़ा लगता है मुझे वेस्टर्न एक्सप्रेस हाईवे से, और वहाँ पर उतना ट्रैफिक नहीं होता है। और वेस्टर्न एक्सप्रेस हाईवे की तो बात ही अलग है। अभी अगर आप ऑपोजिट लेन में देखो तो वहाँ पर अभी से थोड़ा बहुत ट्रैफिक लग रहा है। अभी कुछ 4-4:30 बज रहे हैं दोपहर के, और 6-7 बजे तक तो अच्छा खासा वाट लग जाता है यहाँ पर। सेम ट्रैफिक सिचुएशन ये साइड में होता अगर हम सुबह ये वाला रूट कर रहे हो। टूवर्ड्स टाउन साइड जाते वक्त ट्रैफिक कम मिलता है, और टाउन साइड से रिटर्न आते वक्त का ट्रैफिक अभी बहुत ज़्यादा हो जाता है, क्योंकि सब लोग जॉब से वापस अपने अपने घर जाते होते हैं। एनी हाउ, ये वीडियो मैंने शॉट किया है 20 अगस्त को। आज है 29 अगस्त जब मैं एडिट कर रहा हूँ। अभी बज रहे हैं दोपहर के 4 और गिर रही है बारिश भयंकर आज भी मेरे यार। तो आज शायद से मैं किधर जाऊँगा नहीं, पर वैसे मैं सोच रहा था नवी मुंबई साइड जाऊँ, पर अगर मैं बारिश में नवी मुंबई जाता हूँ तो वहाँ पर मोबाइल यूज़ करना बहुत ही हार्ड हो जाएगा मुझे, क्योंकि मेरा मोबाइल कुछ वाटरप्रूफ तो है नहीं। लग गई वाट तो फिर क्या करूँगा मैं, और वहाँ के उतने अच्छे से मुझे रोड्स भी पता है नहीं कि मेट्रो कहाँ से जा रहा है। यहाँ के तो सब पता है, तो यहाँ पे मेरा मोबाइल हमेशा सेफ़ रहता है मेरे बैग के अंदर। तो बस अभी एक मैं म्यूज़िक प्ले करता हूँ, और आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके जा सकते हो, ताकि मैं इस टाइप के मुंबई और स्लोली नवी मुंबई के सारे वीडियोस लेके आऊँ। वैसे मुझे नवी मुंबई जाना है, क्योंकि वो प्लेस को टॉप 3 बोला गया है क्लीनेस्ट सिटी इन इंडिया, तो देखना तो बनता है। तो बस अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं ऐसे ही थोड़ा बहुत चीज़ें कवर करते रहूँ, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके जा सकते हो। वैसे ये वीडियो की स्पीड मैंने बढ़ा दी है, तो ऐसा नहीं है कि मैं एकदम फास्ट जा रहा हूँ, आराम से ही जा रहा हूँ। ये सब वीडियोस जो है वो मैं गिट2 प्रो करके एक एक्शन कैमरा है, तो उससे शूट करता हूँ। गोप्रो फ़िलहाल अभी मेरे पास है नहीं, पर फ्यूचर में शायद आ जाएगा। फ्यूचर में शायद वीडियो की क्वालिटी भी अच्छी हो जाएगी, जैसे कि आप देख रहे हो। इमेजिन गोप्रो में होता तो क्वालिटी शायद अच्छी होती। इसकी बेकार नहीं है, अच्छी है, पर जो भी है प्लान तो है बहुत कुछ। लेट्स सी व्हाट हैपेंस। मुझे लगा था मैं 1 मिनट बोलूँगा, मैंने 3 मिनट बोल दिया। चलो अभी गाना प्ले करता हूँ, बाय।